Hey all you awesome people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Yes, you guessed it right. I'm traveling by air after 2 years after I left my job. I'm excited and super duper nervous. This is Chandigarh Airport and I'm traveling to Indore. There is no direct flight to Indore, so I have to first travel to Delhi, there will be a halt, and then I will fly to Indore. And guys, this is the check-in counter. I was traveling by Air India, and the only thing I could think of at that point of time was my luggage. I didn't want to pay extra money for the luggage, so the limit was 25 and I was carrying 15 kgs. Thank God for that. The airport was empty, so I got my boarding pass jaldi. So I got the boarding pass for both the sectors. अनदर थिंग विच इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट इज़ द बैगेज टैग. आप इसको बिल्कुल भी खो नहीं सकते हैं. जस्ट इन केस अगर आपको आपका बैग ना मिले या मिसप्लेस हो जाए तो आप ये टैग दिखा के उसे क्लेम कर सकते हैं. सो प्लीज़ मेक श्योर यू हैव द बैगेज टैग एट ऑल गिवन पॉइंट ऑफ टाइम. एंड लकीली मेरा बैग डायरेक्टली मुझे इंदौर में मिलने वाला था, तो मुझे उसे दिल्ली में कलेक्ट करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी. सो विच वॉज वेरी कन्वीनियंट फॉर मी. और ये है सिक्योरिटी होल्ड एरिया. यहाँ पे आपका बोर्डिंग पास चेक किया जाता है और स्कैनिंग होती है आपके हैंड बैगेज की और आपकी. द बोर्डिंग गेट नंबर फॉर माई फ्लाइट वॉज 3 एंड मैं अपनी फ्लाइट से 1.5 आवर्स पहले आ चुकी थी. टिकट में मेंशन था 60 मिनट्स, बट इट्स ऑलवेज गुड टू बी अर्ली देन टू बी सॉरी. एंड दैट्स द वेटिंग एरिया जहाँ बैठ के मैं अपनी फ्लाइट का इंतज़ार करने वाली थी. एंड दैट्स मी गाइज. हाय गाइज. सो येस, डबल मास्किंग बहुत बहुत ज़रूरी है. चाहे कितना भी दम घुट रहा हो, चाहे कितनी भी बेचैनी हो रही हो, प्लीज़ मास्क पहनिए, बहुत इंपॉर्टेंट है. मैंने इतने सारे लोगों को बाहर देखा. एयरपोर्ट में तो बहुत स्ट्रिक्टली बोला था कि मास्क पहनना है, बट बाहर काफ़ी लोगों ने मास्क नहीं पहने थे. सो प्लीज़ गाइज पहन लो भाई, क्या हो जाएगा. आई डोंट अंडरस्टैंड. प्लीज़ अपनी सेफ्टी के लिए नहीं तो कम से कम दूसरे की सेफ्टी के लिए पहन लो. प्लीज़ पहन लो. फ्लाइट में ट्रैवल करना तो ठीक है, बट सफाई का ध्यान कौन रखेगा. इतने सारे डस्टबिन है, उसमें डालिए प्लीज़, यहाँ मत कचरा फैलाइए. और इसी के साथ बोर्डिंग शुरू होती है. और ये रहा मेरा छोटू सा पीपी किट जिसमें कि सैनिटाइज़र है, मास्क है और एक फेस शील्ड है जो कि मुझे एयरलाइंस के द्वारा मिली गई है. सभी यात्रियों से निवेदन है कि अपने बाल बांध के ये फेस शील्ड पहने, वरना आपको बहुत गर्मी लगने वाली है मेरी तरह. ये रहा मेरा छोटा सा एयरक्राफ्ट विच इज़ इन ATR. और मुझे बहुत डर लग रहा था बिकॉज जितना छोटा एयरक्राफ्ट उतना ज़्यादा टर्बुलेंस. तो जी हाँ, मैं थोड़ी डरी हुई थी. यहाँ हो रही है बैग की लोडिंग और मैं वेट कर रही हूँ कि कब मुझे बोर्ड करने को मिलेगा. माई सीट नंबर वॉज 1B. यस, सबसे आगे वाली सीट थी मेरी. और यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़्यादा लंबी क्यों नहीं थी, क्योंकि इस एयरक्राफ्ट में ज़्यादा लोग बैठ वैसे भी नहीं सकते हैं. सो धीरे धीरे बोर्डिंग हो रही थी. और यहाँ पे CISF ने मुझे डांट भी दिया था. इसलिए उसने बोला मैम प्लीज़ अपना मोबाइल फ़ोन बंद कीजिए, आप रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते. बट यार वीडियो तो बनानी है ना, इतना तो करना पड़ेगा. तो मैंने ऑफ करके फिर ऑन किया. एंड हियर इज़ द क्रू टू असिस्ट अस एंड दैट्स मी. मेरी सबसे आगे वाली सीट थी, तो मैं बैठ चुकी अपनी सीट पे. और बैठते से ही मैंने क्या किया, पानी की बॉटल मांगी, टिपिकल पैसेंजर की तरह. Alcohol is not permitted in flight. Use of electronic equipment on Seat belt fastened, no bags in the aisle, seat back upright, tray table closed, window shades open, and we are ready for takeoff. Luckily मौसम बहुत अच्छा था, which means no turbulence. Good for me. And finally we landed in Delhi, दिल वालों की दिल्ली. And I was so happy and nostalgic because I used to fly out of Delhi. I miss Delhi. And that's my friends, Delhi Airport. मैं इस समय बैठी हूँ कोच के अंदर और ये कोच हमें लेके जाएगी अराइवल्स पे. और अराइवल्स से हम जाएंगे डिपार्चर्स पे, बिकॉज मेरी जर्नी यहाँ पे समाप्त नहीं होती है. मुझे जाना है इंदौर तक और ये है दिल्ली. तो अभी मैं अराइवल से जाऊँगी ट्रांसफ़र पे और ट्रांसफ़र से जाऊँगी मैं डिपार्चर्स पे. जी हाँ, थोड़ा सा लंबा सा घुमावदार कन्फ्यूजिंग सा रास्ता है, पर इतना भी कन्फ्यूजिंग नहीं है. देयर विल बी पीपल टू असिस्ट यू. इनफैक्ट देयर वाज अ ग्राउंड स्टाफ जो कि एयर इंडिया के लिए काम करते थे. तो उन्होंने हमसे पूछा कि आपको कहाँ ट्रैवल करना है. तो जितने भी कनेक्टिंग गेस्ट थे, चाहे वो बॉम्बे के लिए थे, चाहे वो इंदौर के लिए थे, उन सबको वो हेल्प कर रहे थे. And now it's time for the OOTD. I'm wearing these comfortable cotton pants from Go Colors, flats from Pantaloon, this lovely neon green top which is gifted by my lovely friend Renu, a backpack, and finally I tied my hair up in a ponytail. Such a relief. And that's my friends Vango. I love Vango. I love South Indian food and I always order Rava Masala Dosa. I simply love it. And now I'm going to remove my mask. To hell with Karuna. No, actually, I was keeping the social distancing in mind. So I was sitting far
away from other people, so don't worry about that. And I'm enjoying my dosa. And after eating my delicious dosa, I am here at the departures again. Now from here, I don't have to collect the boarding pass because I already have one. Now I have to simply cross the security check area. And once I'm done with that, I will go and I will sit at the boarding gate, at the boarding area, waiting area, and wait for my flight to board. Actually, before that, I did some shopping. बिकॉज आई हैड 3 hours यार, मतलब 3 घंटे क्या करता है इंसान. तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इतने ज़्यादा ऑप्शंस हैं, तो थोड़ा सा विंडो शॉपिंग और थोड़ा सा एक्चुअल वाला शॉपिंग भी मैंने किया है. प्लीज़ डोंट जज, you just can't resist, when you have so many options. So yeah. And do you guys know, इंदिरा गांधी एयरपोर्ट की 15th एनिवर्सरी थी, तो जगह जगह सेल लगी हुई थी और मैंने उसका खूब भरपूर तरीके से लुफ्त उठाया. May we have your attention for a gate change? SpiceJet Flight 8411 to Gorakhpur will now depart from gate 44A. द्वार बदलाव के लिए कृपया ध्यान दें. गोरखपुर को जाने वाली स्पाइसजेट की उड़ान 8411 अब द्वार संख्या 4 1.5 hours के इंतज़ार के बाद फाइनली बोर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है और वो रहा मेरा एयरक्राफ्ट. दैट्स एयरबस 320. उस पर मैं ट्रैवल करने वाली हूँ टू इंदौर. जी हाँ, और ये रही मैंने अपनी फेस शील्ड दोबारा पहन ली है. और ये रहा एरोब्रिज जो कि एयरक्राफ्ट से कनेक्टेड है. और अब हम करने वाले हैं एयरक्राफ्ट बोर्ड. और ये धीरे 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 हम आगे बढ़ रहे हैं. एंड दैट्स माई क्रू एंड दैट्स मी सिटिंग ऑन माई सीट एंड दैट्स अ पैसेंजर. एंड दैट्स द सेफ्टी इंस्ट्रक्शन कार्ड. हर एयरक्राफ्ट का अलग होता है, तो प्लीज़ इट्स अ गुड थिंग कि अगर आप उसे एक बार पढ़ लें, क्योंकि हर एयरक्राफ्ट का अलग होता है. एयरक्राफ्ट टेक ऑफ कर चुका है एंड दैट्स मी डांसिंग इनसाइड द एयरक्राफ्ट का वॉशरूम. आई नो आई एम क्रेजी, बट व्हाट टू डू, आई वाज गेटिंग बोर्ड. And we have finally landed into Indore. If you guys are wondering what am I doing, I'm just pretending to fix my mask because I'm too shy to film in front of other people. I know I should not get bothered, but I still do care about it. और ये देखिए नादान लोगों को कितनी जल्दी है बाहर जाने की. एयरक्राफ्ट अभी रुका भी नहीं है. क्रू अनाउंसमेंट कर करके मर जाए, पर सोशल डिस्टेंसिंग की तो ऐसी की तैसी. कहा था ना मैंने, सोशल डिस्टेंसिंग की ऐसी की तैसी. दोबारा अपने मास्क को फिक्स करने की एक्टिंग करते हुए, ताकि मेरे ड्राइवर को ये ना लगे कि मैडम पागल है. और लड़की के चेहरे की खुशी तो देखो. इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है. मुझे आशा है कि आपको ये अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा. अगर इनमें से कुछ भी लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. Press the bell icon next to the subscribe button so that you will be notified next time I upload a video. And I shall see you next time. Take care. Mwah.